सिर्फ दीवारें घर नहीं बनाती, लोव लकड़ियां लाता है और ऊपर रूफ का फ्रेम तैयार करता है। क्योंकि ये टेम्परेरी घर है तो मजबूत नहीं, बस काम चलाओ काफी है। फिर आता है दिमागी अपग्रेड। धुएं के लिए वेंटिलेशन से भरा ताकि अंदर स्मोक ना भरे। अंदर जगह ज्यादा थी तो उसे दो हिस्सों में बांट दिया, एक बेडरूम और एक खुला सा आंगन। किस्मत अच्छी रही तो वहीं स्विमिंग पूल भी बन सकता है। खिड़की बनाई, प्लास्टिक शीट लगाई और लो, जंगल का ट्रांसपेरेंट विंडो रेडी। दरवाजा भी खुद बनाया। अब सच में घर लगने लगा था, लेकिन सोने का इंतजाम अभी बाकी था। अगली क्लिप में फाइनल सेटअप।